नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिंदर चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ओम एंटरप्राइजेज। तो दोस्तों, पोल्ट्री फार्म का 14वां दिन है और 14वें दिन पे जो काम हुआ है मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। तो एक तो ये जो एक गेट बचा हुआ था, क्योंकि वो वाला कल लग गया था, और आज वाला ये गेट लगा दिया गया है। और जो अंदर की दीवार रह गई थी उधर की, मैं दिखा देता हूँ आपको। सामने वाली दीवार और साइड की एक खाना रह गया था, ये हो गया है। उस पर प्लास्टर भी आज हो चुका है दोस्तों। तो आज 14वें दिन पे इतना काम समाप्त हो चुका है। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जनरेटर खड़ा हुआ था, तो इस वजह से ये काम रोक दिया गया था बीच में। तो जनरेटर हमारा हटा दिया गया है और ये जो काम है ये आप देख रहे हैं, ये खाना और इधर से पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो ये सारा जो है अंदर की तरफ प्लास्टर भी हो चुका है। अब जालियों का काम होगा और इसकी जो मिट्टी है वो प्लेन की जाएगी। शायद कल मिट्टी प्लेन हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली हैं इधर। ठीक है दोस्तों, तो बस विदाई लेना चाहेंगे आपसे। और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए ज़रूर, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। जो लोग पोल्ट्री में नए हैं उनके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली है आगे के लिए। सारी सुविधा आपको इसी में मिल जाएगी, कहीं और चैनल पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर दीजिए और बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार दोस्तों।